हाय, माय सेल्फ डाइटिशियन दीप। आज मैं दीप्स किचन में लेके आई हूँ एक बहुत ही हेल्दी एंड इफेक्टिव होम रेमेडी जो कि आपको इस बदलते हुए मौसम में हेल्प करेगी। जैसे ही वेदर चेंज होता है, विंटर आने लगती है, तो उस टाइम में वायरल होने के चांसेस बहुत ज्यादा हो जाते हैं। जैसे ही आपको वायरल होता है, वायरल होने के बाद आपको कफ काफी लंबे समय तक चलता है। तो जैसे ही कफ होता है, कईयों का बहुत जल्दी ठीक हो जाता है, कईयों का काफी देर तक वो सही नहीं होता, इतना कुछ करने के बावजूद भी वो ठीक नहीं होता है। तो उसमें बहुत सारे कफ सिरप्स लेते हो, बहुत सारे एंटीबायोटिक्स लेते हो, बहुत सारी मेडिसिन लेते हो, आप स्टीरॉइड्स भी लेते हो, तो वो सारे ही बॉडी के लिए हार्मफुल होते हैं। कई बार हम लोग इतने ज्यादा कफ सिरप्स कंटिन्यूसली ले लेते हैं कि उससे ग्लूकोज भी आपका इंक्रीज हो जाता है। इन सब प्रॉब्लम से बचने के लिए मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप घर बैठे ही विदाउट एनी मेडिसिन आप डाइट से ही कैसे अपने कफ को सही कर सकते हैं। कोल्ड हो, कफ हो, थ्रोट इन्फेक्शन हो, तो उसको कैसे ठीक किया जा सकता है। इसके लिए मैं आपके साथ 3 रेमेडीज शेयर करूंगी, तो 1 बाय 1। तो फर्स्ट हम देखते हैं हमारी जो फर्स्ट होम रेमेडी है, तो उसके लिए हमें चाहिए जिंजर जूस, अनियन जूस एंड स्मॉल कार्डेमम। इसका मैंने पाउडर बना के लिया है। और उसके बाद हमें चाहिए हनी। तो हम लोग क्या करेंगे, तो ये जो हमारे पास अनियन जूस है एंड जिंजर जूस है, उनके हम इसमें पैन में 3 से 4 चम्मच डालेंगे और इतना ही हमें जिंजर जूस डालना है। दोनों को हम हल्का गर्म करेंगे। इसको हल्का गर्म होने दें। जब ये गर्म हो जाए तो उसके बाद हम इसमें हनी ऐड करना है। इसको हमने ज्यादा पकाना नहीं है। जब ये गर्म हो जाए तो इसको बंद करके गैस को हम इसमें थोड़ी सी इलायची डालेंगे। इलायची पाउडर डाल के इसको घोल लो। और जब ये ल्यूकवार्म हो जाए तो इसमें हम लोग हनी डाल के ले लेंगे। ये मैं इसमें ट्रांसफर कर लेती हूँ कटोरी में। अब ये ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें 1 टीस्पून हनी ऐड करेंगे। हनी ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लें और आप इसको दिन में 2 बार लें। सबसे ज्यादा ये इफेक्टिव रहेगा रात को सोने से पहले। रात को सोने से पहले आप इसके 2 टीस्पून इसको लेके सो जाएं और सुबह आप देखेंगे कि आपको गला जो है आपका नर्म रहेगा और आपको कफ भी नेक्स्ट डे कम। हमारी जो सेकंड होम रेमेडी है कफ के लिए, तो उसके लिए हमें चाहिए इंग्रेडिएंट्स, तो जिसमें है अजवाइन, जिंजर जूस, थोड़ा सा गुड़ एंड थोड़ी सी हल्दी। तो इसको बनाने के लिए हम क्या करेंगे, एक पैन में जिंजर जूस डालेंगे। उसके बाद लिटिल बिट इसमें हमें चाहिए अजवाइन, करीब करीब 1/4 टीस्पून। एंड देन इसमें हम मिक्स कर लेंगे गुड़ और करीब 1/4 टीस्पून ऑफ टर्मरिक। तो हम इस पूरे मिक्सचर को बॉईल करेंगे। तो गैस के ऊपर हम लोगों ने इसको हल्का हिलाते हुए पकाना है, अदरवाइज ये नीचे लग जाएगा। ये हमारा ये पक चुका है। थोड़ा पकाने के बाद हम लोग गैस ऑफ करके और इसको कटोरी में ट्रांसफर कर लेते हैं। इसको लेने के बाद रात को थोड़ा सा आप दूध पी के सो जाइए, या फिर आप इसको हनी के साथ भी ले सकते हैं। जैसे अगर किसी को इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता है तो थोड़ा सा हनी मिक्स करके हम लोग बच्चों को या बड़ों को किसी को भी दिया जा सकता है। एंड थर्ड रेमेडी में हम बनाएंगे हल्दी वाला दूध और गोल्डन मिल्क। वो आपको सब इसके बारे में जानती हो, इसके फायदे सब सबको पता है। आपकी दादी, आपकी मम्मी सब देती थी। तो आज हमारा जो ये हम लोग ये गोल्डन मिल्क बनाएंगे, इसमें थोड़ा सा हम इसमें ट्विस्ट लाएंगे। तो इसमें हम क्या करेंगे, इसके लिए सबसे पहले तो मैं देख लूं कि क्या चाहिए। एक तो है मिल्क
एंड सेकेंड इज मेरे पास है मिश्री एंड थर्ड थिंग इज फ्लैक्स सीड्स एंड है हल्दी। ये मिल्क मैंने बॉईल होने के लिए रख दिया है। तो और इसमें जब हल्का गर्म होता है जैसे ही, तो हम लोग इसमें हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे एंड 1 टीस्पून फ्लैक्स सीड्स। इन उबाल आएगा फिर हम सिम करेंगे, देन उसके बाद फिर टेस्ट करने के बाद थर्ड उबाल आने पे फिर हम गैस को ऑफ करके और उसके बाद उसमें मिश्री डाल। अब ये देखिए दूध प्रॉपर उबलने लगा है। अब जैसे इसमें 3 टाइम्स बॉईल आ चुके हैं, तो अब मैं गैस बंद करूंगी और बंद करने के बाद थोड़ी सी मैं इसमें मिश्री ऐड करूंगी। और आपने इस दूध को छानना नहीं है, एज इट इज ही लेना है। हमारा येलो मिल्क रेडी है और ये बहुत ही टेस्टी है। इसको पियेंगे तो ये आपके कफ को दूर कर देगा, जो हमारा रेशा जम जाता है गले में तो उसको खत्म कर देगा। तो आप इसको रात को सोने से पहले, तो इस तरह से ये तीनों ही होम रेमेडीज बहुत ही इफेक्टिव है। आप इनमें से किसी को भी जो आपको सूट करे आप उसको ले सकते हो, जिससे आपका कफ एंड कोल्ड बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा। इसको 3 दिन यूज कीजिए, उसके बाद बंद कर दीजिए। और अगर आपको मेरा वीडियो ये अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को इसका फायदा हो सके। थैंक यू।